मैं ना जरा अभी वॉशरूम से होके फिर आता लड़की ठीक है, फिर लड़का तुम अभी यही हो ना, फिर लड़की हाँ मैं यही बैठी हो, फिर लड़का ठीक है मैं अभी आता हूँ, फिर लड़का उठकर लड़की के पीछे पीछे जाता है कमरे में। रुको बेटा, तुम मुझे भूल कर भी इग्नोर मत करना। मैं तुम्हारे घर से सभी दुखों का नाश कर दूंगी। सभी हमेशा सुखी रहेंगे आशीर्वाद से। पर तुम्हें वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। फिर कमरे का दरवाजा